हेलो दोस्तों, आज हम आपको बेनाड्रिल सिरप के बारे में बताएंगे। यह सिरप आप किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से ले सकते हैं। इस सिरप का यूज तब किया जाता है जब किसी व्यक्ति को सर्दी खांसी जुकाम की समस्या होती है। इस सिरप को आप दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं। यह सिरप आपको सर्दी खांसी जुकाम और गले में खराश, नाक बहना, आंखों से पानी आना में आपको बहुत ही अच्छा आराम देता है। यह एक बहुत ही अच्छा सिरप है जिसको आप आसानी से यूज कर सकते हैं और इसका फायदा उठा सकते हैं।